नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रतीक आपका टेक एडवाइज़र और मैं आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिससे कि आप बिल्कुल फ्री में 4K वॉलपेपर, रिंगटोन, लाइव वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर और नोटिफिकेशन साउंड बिल्कुल आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस दोस्तों को वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे आप ये बिल्कुल कर सकते हैं। तो दोस्तों जिस ऐप की मैं आपसे आज बात करने वाला हूँ उस ऐप का नाम है ज़ेज और ये आपको प्ले स्टोर में बिल्कुल आसानी से अवेलेबल मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं इसको पहले प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ, फिर आगे इसके बारे में बताता हूँ। आपको बस प्ले स्टोर में ज़ेज सर्च करना है। मैंने ये पहले से ही सर्च करके रखा है। तो जब आप दोस्तों सर्च करेंगे तो कुछ आपकी स्क्रीन पे ऐसा ऐप दिखाई देगा। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ये पहले से इंस्टॉल कर लिया है और अब मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो सबसे पहले जो आपके सामने स्क्रीन खुल के आएगी वो होगी वॉलपेपर वाली, जिसमें आपको कई सारे वॉलपेपर दिखाई देंगे, जिससे आप जो भी अवेलेबल वॉलपेपर हो या फिर जो आपको वॉलपेपर सर्च करना हो वो आप ऊपर से सर्च करके उसको अपने स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक वॉलपेपर इसमें अपनी स्क्रीन पे सेट करके दिखा देता हूँ कि आप कैसे इसको सेट कर सकते हैं। तो जैसे दोस्तों देख सकते हैं ये मैंने एक वॉलपेपर चूज़ कर लिया है और इसको आप पहले प्रीव्यू के तौर पे स्क्रीन पे लगा के देख सकते हैं। उसके बाद आप इसको सेट अपने फ़ोन की स्क्रीन पे। और इस ऐप की अच्छी बात ये है कि ये आपको सेम वॉलपेपर के डिफरेंट डिफरेंट ग्रेडियंट में डिफरेंट फ़िल्टर से आपको अवेलेबल ऑप्शन दिखा सकता है, जिससे कि आप सेम वॉलपेपर को बदल-बदल के डिफरेंट एडिट से सेट कर सकते हैं। तो ये मैं आपको वॉलपेपर सेट करके दिखा देता हूँ। इसमें आपको डाउनलोड एंड सेट के ऑप्शन पे जाना होगा। तो आपको 3 ऑप्शन दिखाई देंगे कि आपको होम स्क्रीन पे सेट करना है, कि लॉक स्क्रीन पे सेट करना है, कि होम और लॉक दोनों स्क्रीन पे सेट करना है। मैं आपको इसमें केवल होम स्क्रीन पे सेट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही दोस्तों मैंने इसको अपनी होम स्क्रीन के ऑप्शन पे चुना तो ये तुरंत मेरे स्क्रीन पे आ गया और बिल्कुल 4K में जैसा मैंने प्रीव्यू में देखा था बिल्कुल वैसा ही वॉलपेपर दिख रहा है। इसमें आपको और भी ऑप्शन अवेलेबल मिल जाते हैं, जैसे कि रिंगटोन्स का हुआ, वीडियो वॉलपेपर हुए, नोटिफिकेशन टोन हुए और गेम्स का हुआ, जिसको कि आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था ऐप ज़ेड, जिससे कि आप फ्री में वॉलपेपर और रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आप लोगों को कोई सुझाव या सवाल हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। और अगर आप लोगों ने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसी ही वीडियो लेके आता रहता हूँ। आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। तो जल्द मिलते हैं एक ऐसी अमेजिंग और एक्साइटिंग वीडियो में।